ओ नो, ओ नो, ये क्या? जीप तो पलट गई है। ओ नो, ये देखो मेरे छोटे बेबी को क्या हो गया? इसको तो सीधा करना पड़ेगा। ये देखो क्या है, वाह, जेसीबी, बड़ी वाली जेसीबी। आओ जेसीबी और सीधा कर दो। चलो चलो सीधा कर दो जीप को, मेरे सीधा कर दो। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो कितनी प्यारी जेसीबी है। चलो जेसीबी सीधा कर दो। वाह, वेरी नाइस। और सीधा करो, सीधा करो और सीधा कर दो जेसीबी। वाह, बहुत बढ़िया। थैंक यू जेसीबी। ये देखो कितनी प्यारी जेसीबी है। जाओ तुम यहाँ से चले जाओ। शुक्रिया जेसीबी हेल्प करने के लिए। ओहो, ये देखो इसमें तो छोटे छोटे बेबी हैं। ओह वाह, कितने प्यारे बेबी लग रहे हैं। ये देखो कितनी बड़ी जीप लग रही है। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या? ओह नो, ये क्या? टाइगर और लायन तुम क्या कर रहे हो? ये तो मेरी बेबी की बाइक है। ओह नो टाइगर, तुम नीचे उतरो, नीचे उतरो। वाह, ओह ये क्या? वाह, चलो तुमको यहाँ बैठाएंगे। वाह, कितनी प्यारी ट्रक है। और ये क्या लायन? जाओ तुम भी बैठ जाओ, जाओ जाओ। वाह, वेरी नाइस। ओहो, ये देखो कितनी प्यारी ट्रक है। ये तो जंगली जानवरों को लेकर जाने वाली ट्रक है। बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या? चलो बाइक को सीधा करते हैं। ओहो, ये क्या? ये तो बुलेट बाइक है। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो बेबी, जाओ तुम अपने बाइक पर बैठो, जाओ जाओ। वाह, ओहो ये क्या? एक और बाइक। ओहो, ये तो सुपर बाइक है। वाह, कितनी प्यारी बाइक लग रही है। ओ देखो, ये वाले बेबी के पास सुपर बाइक है और ये वाले बेबी के पास बुलेट बाइक है। वाह, कितनी प्यारी प्यारी बाइक है। ओहो, ये क्या? जेसीबी का बकेट। तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे? चलो तुमसे खुदाई करके देखते हैं। और खुदाई करो। ओ नो, ओ नो, ये क्या? ये तो मिल्क है। तुम वहाँ मिट्टी में क्या कर रहे थे? चलो बेबी को मिल्क पिलाते हैं। वाह, बच्चों को मिल्क पीना चाहिए। पी लो पी लो बेबी। वाह, बहुत बढ़िया। मिल्क तुम्हारा यहाँ रखेंगे, अभी और मिल्क पी लेना। बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या? कितनी प्यारी ट्रेन है। ओ नो, मेरी ट्रेन कहाँ गई? ओ नो, ये क्या? क्रोकोडाइल। ओ नो, क्रोकोडाइल ने जबड़े में फंसा रखा है मेरी ट्रेन को। ओ नो, चलो हेल्प लेकर आते हैं। ये देखो क्या है। वाह, सुपरमैन, दो सुपरमैन। चलो रेड वाले सुपरमैन को लेकर चलेंगे। चलो सुपरमैन, और तुमको हेल्प करना है। चलो पिटाई करो, चलो चलो चलो। और इसको पीटो और पीटो। बहुत बढ़िया। और मारो। वाह, वेरी नाइस। थैंक यू सुपरमैन। चलो तुमको स्कूटी पर बैठाएंगे। वाह, तुम्हारे पास कितनी प्यारी प्यारी स्कूटी है। ओह, ये क्या? ये देखो कितना खतरनाक क्रोकोडाइल लग रहा है। चलो इसको जंगल में छोड़कर आएंगे। ओह, ये क्या? वाह, कितनी प्यारी ट्रक है। चलो पहले अपने ट्रक को लेकर चलेंगे जंगल में लेकर चलने के लिए। अभी इसको लेकर चलेंगे। ओह, ये क्या? ट्रेन। चलो यहाँ ट्रेन को सेटअप कर देते हैं और ट्रेन को जाने देंगे। बूम, ये देखो मेरी ट्रेन जा रही। वाह, बहुत बढ़िया। ओ नो, ये क्या? ऑटो रिक्शा, तुम रास्ते में क्या कर रहे थे? ओ नो, ऑटो रिक्शा, मेरी ट्रेन को जाने दो। वाह, वेरी नाइस। कितनी प्यारी ट्रेन थी। तुम वहाँ रास्ते में क्या कर रहे थे? जाओ तुम यहाँ से चले जाओ, जाओ ऑटो रिक्शा, जाओ जाओ जाओ। वाह, ओहो ट्रेन, चलो ट्रेन को ऑफ कर देते हैं। और ये क्या? ओहो क्रोकोडाइल, चलो इसको लेकर चलेंगे। चलो चलो चलो। वाह, बहुत बढ़िया। ओ नो, ये क्या? जंगली जानवर। ओ नो, पहले इसको यहाँ से भगाओ। वाह, बहुत बढ़िया। जाओ ट्रक, तुम लेकर चले जाओ। वाह, बहुत बढ़िया, जाओ लेकर चले जाओ। ओहो, ये क्या? कितनी प्यारी ट्रेन है। ओहो, छोटे वाले हाथी और ये वाला बड़ा हाथी। ओहो, ये क्या? छोटे वाले हाथी के पास क्या है? ओहो, ये तो मिल्क है। ओहो, छोटे वाले हाथी तो मिल्क पीते हैं। बहुत बढ़िया, मिल्क पी लो तुम। ओहो, ये क्या? बड़ा वाला हाथी। ओहो, बंदर मामा, तुम क्या कर रहे हो? नो बंदर मामा, तुम बड़े वाले हाथी के ऊपर से उतरो उतरो उतरो। वाह, बहुत बढ़िया। तुम यहाँ बैठकर डांस करो, अभी सब लोग तुम्हारा डांस देखेंगे। ओहो, ये क्या? छोटे वाले हाथी, चलो तुमको जंगल का सैर कराते हैं। वाह, ओहो, ये क्या? ट्रॉली है। और ये वाला बड़ा वाला हाथी, जाओ बड़े वाले हाथी, तुम लेकर चले जाओ अपने छोटे वाले बेबी को, जंगल की सैर कराओ, जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। चलो अब इस पर लोडिंग कराएंगे छोटे वाले हाथी को। जाओ जाओ, तुम भी जंगल का सैर करके आओ, जाओ। वाह, बहुत बढ़िया, जाओ। वाह, ऐसे वीडियो देखने के वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।